नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है न जा रही है। जी हाँ, अगर आप किसी को कॉल करते हैं तो उसकी आवाज़ न आ रही है न आपकी आवाज़ जा रही है, तो ये प्रॉब्लम आप 2 मिनट में सही कर सकते हैं बहुत आसानी से। बस आपको ये वीडियो पूरा वॉच कर लेना है। तो आपको सबसे पहले अपने डायलर पैड पर क्लिक किए रहना है। जैसे आप क्लिक किए रहेंगे तो आपको सबसे ऊपर ऐप इन्फो का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको ऐप इन्फो पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप ऐप इन्फो पर क्लिक कर लेंगे, फिर यहाँ पर आपको 4 स्टॉप कर देना है। फिर आपको स्टोरेज पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप स्टोरेज पर क्लिक कर लेंगे, फिर यहाँ पर आपको क्लियर कैश क्लियर डाटा कर लेना। तो यहाँ पर हम क्लियर कैश क्लियर डाटा पर क्लिक कर लेते हैं। फिर यहाँ से आपको बैक आ जाना है। जैसे आप बैक आ जाएंगे, फिर आपको चले जाना है अपने सेटिंग पर। हम अपना सेटिंग ओपन कर लेते हैं। फिर आपको सिम कार्ड मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक कर लेंगे, फिर आपका जो भी सिम लगा होगा तो यहाँ पर शो हो जाएगा। फिर आपको सिम पर क्लिक कर लेना है, सिम 1 पर या सिम 2 पर जिसमें प्रॉब्लम आ रही है। फिर आपको सबसे नीचे एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक कर लेंगे, सबसे ऊपर 3 डॉट का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। रीसेट एक्सेस पॉइंट, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। सबसे नीचे रीसेट एक्सेस पॉइंट, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक कर लेंगे, फिर यहाँ से आपको बैक आ जाना है। फिर आपको अपना एक बार अपना फ़ोन रीस्टार्ट कर देना है। जैसे आप रीस्टार्ट कर देंगे, ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी बहुत आसानी से।